morning, dear students. Welcome to my YouTube channel, that is SR Academy of Chemistry. Hi, I am Sanjay Roy. In previous video, we can discuss about the formation of amide from carboxylic acid. Now, in today's video, we can discuss about formation of acid anhydride. Right? This is a very simple reaction we need to study. Now, what happens in this reaction? We just take monocarboxylic acid, two molecule of monocarboxylic acid. R C double bond OH, two molecule of monocarboxylic acid. When these two molecule of monocarboxylic acid, when it undergo intermolecular dehydration, कौन सा reaction करता है यहाँ पे? Intermolecular dehydration. In presence of strong dehydrating agent. Now, हम लोग क्या यूज कर सकते हैं? Either we can use the concentrated H2SO4 or the second reagent we can use for this is phosphorus pentoxide P2O5 हम लोग यूज कर सकते हैं. This act as a dehydrating agent. What it can be? It can be RC double bond O C double bond OR. इसको क्या बोलते हैं हम लोग? Acid anhydride. Plus यहाँ पे H2. Now the drawback of this reaction is a reversible. ये sign इसका है तुम्हारा यहाँ पे reversible means at any instant ये water क्या कर सकता है? फिर इसको break करके यहाँ से क्या कर सकता है? H2 बाहर निकाल सकता है. तो यहाँ पे reagent याद रखो, generally we can use P2O5, but हम लोग दोनों लिख दिया कि कोई एक तुम लोग use कर सकता है. तो यहाँ पे concentrated sulfuric acid और यहाँ पे P2O5. तुम्हारे टेक्सटबुक में P2O5 को यूज किया गया है, राइट? अब इसको याद कैसे रखना रिएक्शन को. सो इफ यू सी, दिस इज द वन कार्बोक्सिलिक एसिड. व्हेन इट रिएक्टेड विद अनदर मॉलिक्यूल ऑफ कार्बोक्सिलिक एसिड, एम आई राइट? नाउ व्हेन इट स्ट्रांगली हीटिंग विद द P2O5, ठीक है, तो यहाँ पे क्या होगा? तुम्हारा किसी एक का OH ग्रुप और किसी एक का हाइड्रोजन, ये क्या करेगा? यहाँ से -H2 निकालेगा एंड वी कैन गेट द मिलेगा अपने को R C double bond O C double bond OR. But the drawback of this reaction is a reversible reaction. और reversible reaction अगर जो होता है, reversible reaction are slow reaction. Reversible reaction क्या है? बहुत slow होता है. That's why we generally cannot refer the reversible reaction because industry point of view इसमें yield क्या मिलता है? अपने को कम मिलता है. So how will you convert this reversible into irreversible? So alternative method है. Right. Instead of carboxylic acid, if you use salt of carboxylic acid, ONA, ये क्या तुम्हारा salt of carboxylic acid. Now, when the salt of carboxylic acid reacted with acyl halide, कोई भी हम लोग मान लो acyl chloride यहाँ पे ले रहे हैं. The beauty of this reaction is when we use the salt of carboxylic acid when reacted with acyl halide, right, on strong heating, it can form corresponding acid anhydride. But the beauty of reaction is the reaction is a irreversible. यहाँ पे reversible है, but ये reaction है irreversible. यहाँ पे क्या होता है? We just remove the NaCl and we can get RC double bond O C double bond OR. तो यहाँ पे क्या मिला अपने को? एसिड अनहाइड्राइड प्लस यहाँ पे क्या मिला? NaCl. नाउ जस्ट सी व्हाई इट इज रिवर्सिबल, बिकॉज इन दिस केस वाटर मॉलिक्यूल कैन बी रिमूव एज अ बाय प्रोडक्ट. सो वाटर मॉलिक्यूल एट एनी इंस्टेंट ये क्या करेगा? वाटर मॉलिक्यूल इसको डिसोसिएट कर सकता है. इसको डिसोसिएट करता तो यहाँ पे H और यहाँ पे OH, वापस से क्या मिलता? वी कैन गेट टू मॉलिक्यूल. बट हियर NaCl अनेबल टू डिसोसिएट दिस. NaCl इसको डिसोसिएट नहीं कर पाता है. दैट्स व्हाई यहाँ पे वाटर बाय प्रोडक्ट नहीं है. वाटर बाय प्रोडक्ट है, दैट्स व्हाई इट इज रिवर्सिबल. या वाटर बाय प्रोडक्ट नहीं, दैट्स व्हाई इट इज अ इरिवर्सिबल. एंड दैट इज द ब्यूटी ऑफ रिएक्शन, दैट इज फॉर्मेशन ऑफ एसिड अनहाइड्राइड. राइट, अब यहाँ पे तुम्हारे पास अगर सॉल्ट ऑफ कार्बोक्सिलिक एसिड और असाइल क्लोराइड नहीं है तो हम लोग क्या करेंगे? राइट, जस्ट टेक अ स्क्रीनशॉट, इसको भी हम लोग एक बार देख लेंगे. सो इस रिएक्शन को एक अलग वे में देखते हैं हम लोग. सपोज हमारे पास क्या प्रेजेंट है? दो मॉलिक्यूल ऑफ कार्बोक्सिलिक एसिड. वी डज नॉट हैव सॉल्ट ऑफ कार्बोक्सिलिक एसिड एज वेल एज असाइल क्लोराइड. मेरे पास क्या बोला गया है? तुम्हारे पास क्या प्रेजेंट है? दो मॉलिक्यूल ऑफ कार्बोक्सिलिक एसिड.
तो सबसे पहले इससे मुझे क्या बनाना है, मेरा एसिडिक अनहाइड्राइड बनाना है। सपोज R C डबल बॉन्ड O C डबल बॉन्ड O R प्लस यहां से मुझे NaCl बायोप्रोडक्ट चाहिए, बाकी तुम्हारे पास कुछ भी नहीं किया हुआ। तो सबसे पहले क्या करेंगे हम लोग, अगर मैं इसको फर्स्ट कार्बोक्सिलिक एसिड को अगर मैं बेस के साथ रिएक्ट करूं तो क्या होगा, एसिड बेस सॉल्ट बनेगा, क्या होगा यहां से H, यहां का OH, यहां से क्या निकल जाएगा माइनस एच टू, तो यहां पे क्या मिल जाएगा आर सी डबल बॉन्ड ओ एन ए, क्या मिल जाएगा सॉल्ट ऑफ कार्बोक्सिलिक एसिड मिलेगा। नाउ मुझे इसको असल में कन्वर्ट करना है, तो मैं यहाँ पे PCl3 PCl5 SOCl2 कुछ भी ले सकता, बट प्रिफरली हम लोग यहाँ पे इनको नहीं लेंगे, इसके साथ दूसरे भी बाय प्रोडक्ट प्रेजेंट रहते हैं, मुझे नहीं चाहिए, मुझे प्योर असाइन करेक्ट चाहिए, तो मैं क्या यूज करूंगा थायमिन क्लोराइड। यहाँ पे इतना सारा लिख के मैं यहाँ पे क्या लिखूंगा SOCl2 के साथ अगर मैं रिएक्शन करता हूं, नो द रिएक्शन, यहाँ पे क्या मिलेगा HCl गैस प्लस SO2 गैस ही निकल जाएगी, ये ऑपरेट हो जाएगा, ठीक है, इसको नहीं लिखे तो भी चलेगा। नाउ व्हाट हैपेंड, वी जस्ट गेट आर सी डबल बॉन्ड Cl, और इसको अगर मैं क्या करता हूं स्ट्रॉन्गली हीट करता हूं तो यहां पे क्या निकल जाएगा NaCl एंड वी कैन गेट एसिड अनहाइड्राइड। तो दिस अल्टरनेटिव वे, इफ यू हैव एन स्टार्टिंग मटेरियल एसिड, तो एसिड को हम लोग क्या करेंगे, फर्स्ट वी कैन रिएक्ट विद NaOH एंड वन मॉलिक्यूल ऑफ एसिड इज कन्वर्टेड टू सॉल्ट ऑफ कार्बोक्सिलिक एसिड एंड अनदर मॉलिक्यूल ऑफ एसिड इज कन्वर्टेड इनटू असाइल क्लोराइड एंड फॉलोड बाय हीटिंग इट कैन गिव एसिडिक अनहाइड्राइड एंड दिस रिएक्शन इज रिवर्सिबल एंड मैक्सिमम यील्ड कैन प्रोड्यूस, राइट। सो दिस इज ऑल द रिएक्शन, आई होप यू कैन अंडरस्टैंड द कंप्लीट रिएक्शन, राइट। सो जस्ट टेक अ स्क्रीनशॉट ऑफ, so I hope you can understand the video complete preparation, right? If you like my video, please subscribe my channel, that is SR Academy of Chemistry, and also share with your friends. Thank you and have a nice day. I am making small video because we want to bifurcate the topic in particular manner, and that's why I am taking next video is the last video of your aldehyde ketone and carboxylic acid. So thank you so much and have a nice day.